तो जय श्री कृष्णा सभी को। और आज जैसा कि हर मौसम हो, चाहे सर्दी का मौसम हो चाहे गर्मी का मौसम हो, गर्मी में भी बच्चों को जो है सर्दी खांसी हो ही जाती है। तो इस वीडियो में आपको जो है सर्दी खांसी से कैसे बचा जाए इसके बिल्कुल डिफरेंट आइडियाज़ बताने वाली हूँ। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले बात करते हैं गुनगुने तेल की मालिश। तो आप नारियल के तेल को हल्का सा गुनगुना कर लीजिए, गरम कर लीजिए और फिर उसको जो है आप बच्चे के सिर पर और पैरों के तलवों पर जो है आप मालिश करेंगे। इससे बच्चे को काफ़ी फायदा होगा। हनी ड्रॉप फार्मूला, इस पे आपको जो है 1 चम्मच शहद में जो है एक चुटकी दालचीनी मिलानी है। सोने से पहले आप उसको पिला दीजिए। इससे बच्चे की जो कफ और गले की जो खराश होती हैं वो बिल्कुल दूर हो जाए। नमक भरी हुई रुई का जादू का मतलब है कि आपको एक कपड़े की थैली ले लेनी है, छोटी सी थैली बना लीजिए। उसमें सेंधा नमक को जो है आपको गर्म कर लेना है। उस सेंधे नमक को हल्का सा गर्म करके उस पोटली बना लीजिए और वो पोटली को जो है आप बच्चे की चेस्ट पर यानी कि छाती पर और पीठ पर बिल्कुल हल्के हाथों से आप उसकी सेक करिए। इससे भी बच्चे को काफ़ी फायदा होगा। लोहे का एक टुकड़ा और 4 से 5 गिलोई और 4 से 5 तुलसी के पत्ते, आपको इन दोनों को ऐड करके जो है बच्चे को पिलाना है। इससे बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। बच्चे को धूप में जरूर बिठाएं। बच्चे को धूप में किस तरीके से बिठाना चाहिए इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है। अगर आपने मेरा ये वीडियो नहीं देखा है तो आई बटन में लिंक दे रखी है, आप उसे जरूर देख लीजिएगा। इससे आपको पता चल जाएगा कि बच्चे को धूप में कब बिठाना चाहिए और इस पे मैंने पूरा एक डिटेल वीडियो बना रखा है। सोने से पहले घी और काली मिर्ची यानी कि आपको जो है घी को गर्म कर लेना है और उसमें हल्की सी काली मिर्ची ऐड कर लेना है और सोने से पहले बच्चे को पिला देना है। बलगम जो होता है वो जल्दी से साफ करेगा। तो घी में आपको हल्की सी काली मिर्ची ऐड करके घी को थोड़ा सा गर्म कर ले और बच्चे को गुनगुना करके उसको पिला दे। कपूर वाला तेल यानी कि आप नारियल का तेल ले सकते हैं या जो भी आप तेल आप यूज कर सकते हैं। तो कपूर को मिलाकर ऐड करके और बच्चे के तलों पे यानी कि पैरों की जो तलवे होते हैं वहां पर और छाती पर मसाज कीजिए। इससे भी काफ़ी फायदा होता है। सब्जियों का सूप यानी कि आप बच्चे को जो है टमाटर हुआ, गाजर हुआ, किसी भी वेजिटेबल सब्जी का इनका आप सूप बना के पिलाइए। इससे बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। और जहाँ तक हो सके आप सूप में हल्का सा, वैसे तो अदरक मिलाते ही हैं पर अगर आप नहीं मिलाते हैं तो ज़रूर मिलाइए। इससे बच्चे को जो है बच्चे की इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी। तो आप सोने से पहले गुड़ और हल्दी, आप जो है रात को दूध में गुड़ और हल्दी मिलाकर बच्चे को पिलाएं। इससे बच्चा जो होता है अंदर से मजबूत होगा। स्टीम का ट्विस्ट, तो आप जो है जो स्टीम देती हैं यानी कि बच्चे को गर्म पानी की जो भाप देती हैं वो सादा भाप देने की बजाय आप विटामिन ई के कैप्सूल आते हैं, विटामिन ई की कैप्सूल भी अगर आप बच्चे को पानी में ऐड करके और उसका स्टीम देंगी तो इससे बच्चे को काफ़ी फ़ायदा होगा। बहुत ही जल्दी जो है बच्चे की सर्दी जो है बहुत ही जल्दी गायब हो जाएगी और बच्चे का जो नाक बंद हो रहा है वो भी बहुत जल्दी ये ठीक हो जाएगा। तो तुलसी और लौंग को भी आप ऐड करके बच्चे को स्टीम दें। इससे भी बच्चे को बहुत ज़्यादा फायदा होगा। फ्रेंड्स, यहाँ मेरी एक टिप्स होगी, बच्चे को ज़्यादा मीठी और ठंडी चीज़ें आप ना खिलाएं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपने देखा होगा यहाँ पे जितने भी मैंने उपाय बताए हैं वो आपको जो है बिल्कुल अलग और डिफरेंट लगे होंगे। अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि मैं ऐसे ही डिफरेंट आइडियाज़ लेकर आती रहती हूँ। कौन सा उपाय आपने करके आपके बच्चे की सर्दी छूमंतर हो गई है मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।